हेलो नमस्कार वेलकम बैक टू अनदर न्यू ब्लॉग। सो फाइनाली आम आसी पहुँच सार डैडी पावर टी सेटअप पाखे एंड आपण मैंने मो पचर सेटअप देखते डैडी पावर सेटअप और फाइनाली संध्या बेला आपने देखिए भाई संध्या बेला वीडियो शूट करने कहीं भाईंकर हवा जाऊँगी आज साउंड पैच लाइट टिके लगे टाइम कहीं भाईंकर लाइट सब जिन लगे बट माने कनेक्शन वगैरह है तो सब होगा लाइट प्रोग्राम वीडियो देखिए और सहित आज आपने देखिए भाईंकर समित कली साउंड चेक सहित नुआ आम्प्लीफायर भी दुटा आई जोटा कि भाई तो आपने थंबनेल देखिए फिर भी आपको देखदेवी जोटा कि अच्छे वीडियो चलन वीडियो स्टार्ट करवा आउ केमती लगे वीडियो कमेंट कर निश्चय जनाबे लाइक करेंगे शेयर करेंगे सब्सक्राइब करेंगे भाई आपत दूर आसो एत बड़ा बड़ा कंटेंट आनु आउ जो मैंने भी देखो एमती कहल तो बहुत सारा वीडियो जो यूट्यूब अपलोड होनी जो सब अपलोड करे वीडियो से सब वीडियो भी आप भल पाइबा दिंतु कहीं देखो आपने वीडियो देखिले कमेंट कले आमको भल लगे आम जाके आउरी बहुत सारा वीडियो करूँ सो कमेंट जहाँ करूँ और सब्सक्राइब तो ऑब्वियसली करेंगे चलन वीडियो स्टार्ट करिया। दिलीप भाई आपको स्वागत आम चैनल को वेलकम बैक टू आवर न्यू ब्लॉग। दिलीप भाई कौन कह आज डैडी पावर सेटअप गाड़ी पार यूनिक किसी नुआ बॉक्स लगी देखिए केमी कौन बेस आग ठार भल अच्छी कि खराब अच्छी तो से साउंड चेक तुमको कौन लगुच तुमको कौन लगुच भल तो थी जहाँ भी हेल्ले भल होता नहीं निश्चय दिलीप भाई कौन मैंने भल होता मैंने निश्चय ऑब्वियसली भाई बहुत भल होता बेस आम पचर अच्छे राज भाई और राज भाई मोर तो आसो आप जानते मुझे भी कवर करी तो फाइनाली अमित भाई आसते अमित भाई आपको स्वागत आम चैनल को थैंक यू। कौन कहे आज अमित भाई आप तो आसिले आउ सेटअप विषय कौन कहे आज कौन हम प्रोग्राम सेटअप काली आम हल्का फुल्का टेस्ट करूँ आज पूरा प्रॉपर्ली टेस्ट हम तो मुझे कौन कह तो देखिए कौन टेस्ट है केमती कौन होची आपण भी देखिए मु भी देखिए निश्चय कंपटीशन पे आज स्पेशल साउंड चेक हो ना चेक नुआ जिंस जहाँ भी लगी तार आज चेक हो हम बासार जो गोटे जगह को सब यूट्यूबर भाई मैंने भी ये अच्छा और बाकी जस्ट कौन डिटेल्स किसी कौन डिटेल्स आप तो गाड़ी देखते हुए जेहतु सन्ध्या में भी क्लीयर टी आसुन कि फिर भी मुझे देखा चेष्टा कर सब जिन डिटेलिंग रे भाई आउ देख पारे भाई सेम गाड़ी अच्छी जोटा कि 1095 XP प्रो आउ भाई सेटअप ऊपर ये जगह लगे डैडी पावर नुआ लेटर बोर्ड विथ इंडियन सहित आसूँ बहुत शीघ्र आपको देखा मिले ये लेटर बोर्ड आ जो मैंने भी कॉन्टैक्ट करने चाहते तो कॉन्टैक्ट तो करेंगे नंबर वगैरह तो सेम अच्छी फिर भी नंबर वगैरह देखीदेवी आपको आउ नुआ स्टिकरिंग भी होती सब नुआ स्टिकरिंग और नंबर सहित आउ ए डीजी पाखे गोटे नुआ यूनिक स्टाइल होती गोटे ब्लैक और रेड रोटे स्टिकरिंग बहुत ही बढ़िया देखा आप देखिए डैडी पावर द डैड ऑफ म्यूजिक एंड द हंटर माफिया सॉरी हमिंग माफिया आउ डैडी पावर सेटअप आप देखिए ये अच्छे आप डिस्प्ले भाई स्टार्टिंग हम सब जिन आईटा लगे अच्छे बड़ डिस्प्ले मे भी डिस्प्ले लगे पारे कि पोस्टर लगे पारे कौन लगे से रहा सस्पेंस जोटा कि आप प्रोग्राम देखा मिले आम्प्लीफायर भी आउ दुईटा नुआ आम्प्लीफायर भी आई से जिन भी आपको वीडियो पूरा कवर हम सब जिन कॉन्टैक्ट नंबर और लोकेशन वगैरह ये अच्छी आप देखिए आउ सब जिन कढ़ाई सब खटाई आई जगह सब जिन लोड हो बेस हो टॉप हो HF हो जहाँ भी लगुच सब जिन कवर होती सहित आप सार्पी वगैरह भी देखिए आ जहाँ भी था BSM सार्पी राउंडर रोचे विथ आपंकर आई थिंक स्टैंड रोचे 4टा स्टैंड रोचे मझे आसी आपंकर बाबा गणेश मूर्ति दुईटा आखि पार्टी ऊपर दुईटा लेजर ये जिन सब लगे बाकी एति प्रोग्राम और स्टोव तो आप आगे अच्छी चलन साउंड चेक आज बेसिकली साउंड ऊपर फोकस हम आज वीडियोटा तो साउंड ऊपर बेस फोकस तो साउंड ऊपर बेस फोकस करवा तो चलन वीडियो स्टार्ट करिए। साउंड मास्टर राजा भाई डीजे राम रीमिक्स। मैं आपको बेस और आवाज की एक बेहतरीन दुनिया में ले चलता हूँ। शांति व्यवस्था सुनते रहे। धन्यवाद। और हमारा नाम ध्यान से सुने, डीजे राम रीमिक्स ताजपुर से। हमारा नाम सुनकर भूत प्रेत भी थर थर कांपते हैं और आज तुम भी कपोगे। हम है डीजे डैडी पावर।
वासुदेवपुर से साउंड मास्टर राजा भाई। डीजे डैडी पावर वासुदेवपुर से साउंड मास्टर राजा भाई।